हेलो गाइस, आज मैं आपके सामने एक वीडियो लेकर आई हूँ जिसमें आप अपने बच्चों को बहुत इजीली किसी भी वर्ड को रीड करना आराम से बता सकते हैं। मैं एक टीचर हूँ, मेरा जो पेशा है वो एक टीचर का, और मुझे बहुत सारे पेरेंट्स ने ये चीज़ बहुत ज़्यादा कन्विंस किया कि मैम आप एक वीडियो बनाइए जिसमें मेरे बच्चे, जैसे हमारे बच्चे जो हैं वो रिमोट एरिया से बिलोंग करते हैं, लाइक ग्रामीण क्षेत्र से। तो हम जो वीडियो लेकर आए हैं आपके पास फोनिक साउंड। इससे बच्चे क्या करते हैं, बहुत सारे ऐसे वर्ड्स हैं जो सीखते हैं। जस्ट लाइक मैंने लिखा एंड, ANT एंड। हमें तो आराम से हम बोल सकते हैं ना एंड, बट बच्चे को रीड करने में प्रॉब्लम होती है। वो ANT तो रीड कर देते हैं बट उसे एंड नहीं बोल पाते। तो वो सब चीज़ का सोल्यूशन लेकर मैं आई हूँ आज आपके पास फोनिक साउंड लेकर। अब मैं स्टार्ट करती हूँ अपना लेक्चर। अब स्टार्ट करते हैं हम अपना फोनिक साउंड इन हिंदी। ये हिंदी का पैटर्न हम सीखेंगे। ए तो बोलते हैं बट हम लोग इसको प्रोनाउंस करते हैं ए। क्या प्रोनाउंस करते हैं? ए। बी ब। सी क कैट कैट। ए एप्पल। ब बॉल या बैट भी आप बोल सकते हैं। डी ड ई एन। एफ फैन। जी ग। एच ह। आई ई लाइक आइज, इग्लू। ज के कंगारू, कंगारू। एल एम न। ओ पी क्यू को हम क्व आधा क्वीन। आर एस सन। एस नॉट श, इट्स प्रोनाउंस टू स। एस को हम स बोलते हैं, श नहीं बोलते। टी टेंट। यू अम्ब्रेला। डब्ल्यू लाइक वॉच बोलते हैं हम, वॉच। देन वा। एक्स कस। इसका साउंड क्या प्रोनाउंस होता है? कस। आधा क और श, कस लाइक बॉक्स। मैंने यहाँ लिखा बॉक्स, तो ये लास्ट का है ना, कस। वाई या इसे हम रीड करते हैं या। जेड ज़ेब्रा। तो ये फोनिक साउंड है और मैं आशा करती हूँ आप लोग इसे इजीली आप रीड कर सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें।